हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू ट्रैवल जेनिक शॉर्ट्स। तो कनाडा में स्प्लैशेस सीजन शुरू हो गया है। तो यहाँ पे होती है ऑटोमेटिक कार वॉश, क्योंकि लोगों के पास टाइम नहीं होता, बहुत बिजी स्केड्यूल होता है सबका यहाँ पे। तो यहाँ पे होता है ऑटोमेटिक कार वॉश। तो आइए आपको दिखाते हैं कि ऑटोमेटिक कार वॉश कैसे होता है।